सुबह कॉलेज पहुंचा क्लास करने पर क्लास में तो बच्चे ही नहीं है। ये क्या हो गया? तो भैया सुबह रेडियो कर ऑटो पकड़ के कॉलेज के लिए निकलता ही हूँ कि रास्ते में बीते कुछ दिन पहले आंधी आया था, उसको नुकसान देखने को मिल जाता है। तो उसको देखते देखते सीधे पहुंचते हैं कॉलेज, और कॉलेज तो अलग कंस्ट्रक्शन साइट बना पड़ा है। खैर तो उसको इग्नोर करके सीधा आता है अपने ब्लॉक में जहाँ हमारी क्लासेस होनी, और क्लास में पहुंचा तो यहाँ बच्चे ही नहीं है। वो एक्चुअली में फाइनल ईयर है ना, तो अटेंडेंस का टेंशन ही नहीं, इसलिए कोई नहीं आ रहा। तो बाकी 1-2 क्लासेस करते हैं जिसमें बच्चे थे, और बाकी के बच्चे कुछ क्लासेस में सर से थोड़ा सा ज्ञान ले लेते हैं कि इस फ्री टाइम को कैसे यूटिलाइज करे और आगे फर्दर मजदूरी कैसे करे, उसके लिए कुछ टिप। फिर छुट्टी होती है, वहाँ से ऑटो पकड़ के सीधा आ जाता है अपने घर। अब खा पी के एसी चला के मैं तो चला सोने, क्योंकि भाई साहब गेट में है बहुत गर्मी। तब तक के लिए व्लॉग अच्छा लगा तो लाइक कमेंट और हाँ सब्सक्राइब करते हुए जाना।